Hello friends, welcome to the Shikshik platform. Today we are going to discuss the topic that is the A-star search. So let's start with the session. A-star search is pronounced as an A-star search. मतलब हम लोग उसको लिखते हैं star के through, asterisk symbol के through, but उसका pronounce होता है A-star search. This algorithm is the most wide form of the best first search algorithm. And this algorithm comes under the informed search strategy. Informed search strategy. इसके पहले हम लोगों ने अनइनफॉर्म सर्च स्ट्रेटेजी भी देखा, उसके अंदर BFS, DFS ऐसे बहुत सारे एल्गोरिदम्स थे. दिस एल्गोरिदम्स कम अंडर द इनफॉर्म सर्च स्ट्रेटेजी. यहाँ पे हम लोग एक फॉर्मूला यूज करने वाले हैं, विच द फॉर्मूला कंसिस्ट ऑफ द वैल्यूज दैट इज जी ऑफ एन प्लस एच ऑफ एन. व्हाट आर दिस जी ऑफ एन एंड द एच ऑफ एन वैल्यूज? सपोज वी हैव अ नोड्स, सम नोड्स, ओके, ए, लेट्स से ए, बी and c. This g of n is the value which is nothing but the value between the two nodes, from one node to the another node. Matlab yahan pe define kiya hai, g of n gives the path cost from the start node to the node n, from the start node to the node n. Matlab yahan pe start node, agar mere paas bahut sare nodes hain to mere b is node tak jane ke liye mere paas start node hoga b, okay. But by calculating the goal, we have to, each time we have to consider the g of n for the every node, okay. And that is why they say here is start node to the node n. So g of n har ek node ke liye consider hoga, which is nothing but the path cost from the start node to the node n. What is h of n? H of n is nothing but the heuristic value for the particular node. Ye value hame ye batayega ki aap us particular cost pe आप अपने गोल तक पहुंच सकते हो. फॉर एग्जाम्पल लेट्स से यहाँ पे एच ऑफ एन है सी का, तो ये जो भी वैल्यू है, फॉर एग्जाम्पल 10 है, तो ये आपको ये बता रहा है कि दिस इज एस्टिमेटेड कॉस्ट दैट यू कैन रीच अप टू योर गोल. ओके, इस वैल्यू में आप आपके गोल तक पहुंच सकते हो, दैट इज एस्टिमेटेड कॉस्ट. And what is f of n? F of n is nothing but the addition of this g of n plus h of n, and which will give us the estimated cost of the cheapest solution through n. Through n मतलब सारे n node जो है इनके through हम लोग इस f of n को calculate करेंगे, and this value will be the cheapest solution to reach up to the goal. Okay? So overall A star search algorithm में हम लोग इस formula का use करेंगे. This algorithm maintains the two list, that is open list and closed list. Now what is mean by the open and closed list? Open list matlab which is ready to expand, matlab yahan pe c hai for example, jisko maine ab tak expand nahi kiya hai, jo front tier mein hai, to isko main aur expand kar sakti hu, to c will be in the open list. A will be in the closed list because इसको मैंने already expand किया है और मैं इसको expand नहीं कर सकती, and that is why it which will be in the closed list. Fine. A star algorithm is known as the complete and the optimal. Okay, so at any cost, this algorithm will give you the proper solution, and that is why it is known as the complete, and obviously which will give you the optimal solution. So let's apply this algorithm. I have a one graph here, tree structure. In that, I have some values, black कलर की जो वैल्यूज हैं हर एक नोड के बाहर आपको दिखाई दे रही है. दीज आर द ह्यूरिस्टिक वैल्यू फॉर द पर्टिकुलर नोड. मतलब फॉर एग्जांपल अगर मैं कहूँ एफ का ह्यूरिस्टिक वैल्यू 6, एच का ह्यूरिस्टिक वैल्यू 3, ओके, आई का ह्यूरिस्टिक वैल्यू 1 एंड सो ऑन. एंड जो रेड कलर में वैल्यूज आपको दिख रही है, विच इज नथिंग बट द जी ऑफ एन, द वैल्यूज फ्रॉम द स्टार्ट नोड टू द पर्टिकुलर नोड. ओके, तो हर एक नोड में ये दोनों भी वैल्यू यहाँ पे अवेलेबल है. इसी वैल्यू के बेस पे हम लोग एफ ऑफ एन को फाइंड आउट करेंगे. ओके, सो लेट्स स्टार्ट टू सॉल्व दिस एग्जांपल. यहाँ पे वी आर गोइंग टू अप्लाई द एफ ऑफ एन इज इक्वल टू जी ऑफ एन प्लस एच ऑफ एन. इसको यूज करके हम लोग चिपेस्ट सोल्यूशन फाइंड आउट करने वाले. अब हमें क्या फाइंड आउट करना है? लेट्स से यहाँ पे ए इज नथिंग बट माई स्टार्ट नोड एंड जे इज नथिंग बट माई गोल नोड. तो मुझे कहाँ से कहाँ आना है? ए से लेके जे तक आना है, और इसके लिए मुझे ऐसा पाथ चूज करना है जो मुझे सबसे कम टाइम में, कम पाथ कॉस्ट में मुझे गोल तक लेके जाएगा. फाइन, ए से बाहर निकलने के लिए अब मेरे पास दो रास्ते हैं. एक तो मैं बी का रास्ता चूज कर सकती हूँ, एक तो मैं एफ का रास्ता चूज कर सकती हूँ. तो मेरे पास यहाँ पे दो पाथ है, आइदर आई कैन चूज ए टू बी
और आई कैन चूज द पाथ ए टू एफ. अब इन दोनों में से कौन सा सर्च करना है जो पास मुझे सबसे कम सोल्यूशन देगा गोल तक पहुंचने के लिए, वो मैं चूज करूंगी. तो इसको कैलकुलेट कैसे करना है, बाय यूजिंग दिस फॉर्मूला. तो लेट्स कैलकुलेट द एफ ऑफ बी. पर फर्स्ट यहाँ पे बी क्या है, मेरा नोड है, तो एन इज नथिंग बट बी है. यहाँ पे एफ इज नथिंग बट एन. ओके, तो मैं कैलकुलेट करूंगी एफ ऑफ बी एंड एफ ऑफ एफ. सो लेट्स अप्लाई दिस फॉर्मूला. व्हाट इज द जी ऑफ एन फॉर द ए टू बी, व्हाट इज ए टू बी के लिए जी ऑफ एन क्या है, सिक्स है. तो लेट्स से यहाँ पे सिक्स प्लस व्हाट इज द ह्यूरिस्टिक वैल्यू ऑफ द बी, बी तक जाना है ना, तो बी का ह्यूरिस्टिक वैल्यू हमें लेना पड़ेगा. व्हाट इज दैट, एट. सो लेट्स से हियर एट, दिस विल बी द 14. सिमिलर फॉर द एफ ऑफ एफ, व्हाट इज द जी ऑफ एन फॉर द ए टू एफ, जी ऑफ एन इज थ्री, थ्री प्लस व्हाट इज द ह्यूरिस्टिक वैल्यू ऑफ द एफ, दैट इज अ सिक्स. तो यहाँ पे मैं लूंगी सिक्स इज इक्वल टू नाइन. तो यहाँ पे अगर मैं कहूँ एफ ऑफ बी एंड एफ ऑफ एफ, तो दोनों में सबसे छोटा कौन सा है, एफ ऑफ एफ. ओके, सो वी विल चूज दिस पाथ टू गो अहेड, टू मूव फॉरवर्ड. ओके, तो अगर मैं यहाँ पे कहूँ, अगर मैं ए टू एफ ये वाले पाथ को चूज कर रही हूँ, क्योंकि ये पाथ मुझे सबसे कम वाला सोल्यूशन दे रहा है, तो आई विल गो वाया ए टू F. अभी F के आगे भी मेरे पास दो पाथ दिखाई दे रहे हैं मुझे, तो अभी मुझे आइदर F G के तरफ वाला ये पाथ चूज करना पड़ेगा, या तो फिर F टू G ये पाथ चूज करना पड़ेगा. इन दोनों में से कौन सा चूज करना पड़ेगा, दैट वी विल सी लाइक दिस. ओके, दिस विल बी द माय फर्स्ट पाथ एंड दिस विल बी द सेकंड. अभी यहाँ पे मुझे क्या क्या फाइंड आउट करना पड़ेगा, एफ ऑफ जी और एफ ऑफ एच. Okay, now let's calculate again f of n plus h of n. अभी देखो a to f हर जगह पे यहाँ पे इस पूरे पाथ को मुझे फॉलो करना पड़ेगा, मतलब g of n मुझे सारे पाथ की लेनी पड़ेगी एंड द ह्यूरिस्टिक वैल्यू सिर्फ f of g और f of h की, मतलब g और h की लेनी पड़ेगी. मतलब अगर मुझे ये पाथ चूज करना है a to f to g या तो फिर a to f to h, तो मुझे इस वैल्यू को भी कंसीडर करना पड़ेगा, जी ऑफ एन को भी कंसीडर करना पड़ेगा. हम लोगों ने कहा है व्हाट इज जी ऑफ एन, इट इज अ वैल्यू फ्रॉम द स्टार्ट नोड टू द पर्टिकुलर नोड एन, स्टार्ट नोड. सो स्टार्टिंग से हमें जी ऑफ एन को कैलकुलेट करना पड़ेगा यहाँ पे. सो व्हाट इज अ जी ऑफ एन फॉर ए ऑफ ए टू एफ, दैट इज अ थ्री प्लस व्हाट इज अ जी ऑफ एन फॉर एफ टू जी, दैट इज अ वन एंड प्लस ह्यूरिस्टिक वैल्यू फॉर द जी, दैट इज अ फाइव. Like this. Understand? And same for the f of h. So we have to consider the g of n for the a to f, which is 3, and g of n for the f to h, which is 7, and the heuristic value for the h, which is nothing but the 3. I hope you understand this. यहाँ पे हम लोगों ने g of n दो बार लिया है, क्योंकि हमारा पाथ अभी बढ़ चुका है a to f to g, तो a to f का भी g of n लेना पड़ेगा और f to g का भी g of n में यहाँ पे consider करना पड़ेगा. All right, so let's calculate this. 4 plus 5, that is 9, and here 10 plus 3, which is 13. अब हमें ये डिसाइड करना है कि दोनों में से सबसे लेस वैल्यू कौन सी है. तो यहाँ पे मुझे दिखाई दे रही है एफ ऑफ जी इज लेस देन एफ ऑफ एच, सो वी विल चूज दिस पर्टिकुलर पार्ट. तो हम लोग अभी कौन से रास्ते जाएंगे, इस रास्ते जाएंगे, क्योंकि ये हमें सबसे कम वाला सॉल्यूशन दे रही है. ओके, सो अब हम लोग ने कौन सा पहले ये तय किया, फिर ये रास्ता चूज किया. अभी जी से आगे जाने के लिए मुझे यहाँ पे एक वे दिखाई दे रहा है, ओनली वन सॉल्यूशन, ओनली वन पार्ट इज अवेलेबल. तो हमें कोई ऑप्शन नहीं है, तो हमें इसी को चूज करना पड़ेगा. तो हमारा पाथ होगा नेक्स्ट ए टू एफ टू जी टू आई, करेक्ट. इसके लिए हमें एफ ऑफ आई को कैलकुलेट करना पड़ेगा, करेक्ट. अगेन ऑल द जी ऑफ एन ए टू एफ का क्या है, थ्री है. एफ टू जी का क्या है, वन है. जी टू आई का क्या है, थ्री है. एंड व्हाट इज द ह्यूरिस्टिक वैल्यू ऑफ द आई, दैट इज वन. Is equal to 7 plus 1, that is a 8. So this value is nothing but the 8. But यहाँ पे दूसरा कोई रास्ता नहीं है, तो हमें यही वे को फॉलो करना पड़ेगा. So we are going towards this way. Okay? But अभी I के पास जाने के लिए I के तरफ से कितने रास्ते बाहर जा रहे हैं, that is I to E, A, I to J, 2, I to H, 3.
वहाँ पे तीन रास्ते अवेलेबल है जिसमें से एक हमारा गोल मोड है, लेकिन फिलहाल हमें वो अभी पता नहीं है. ओके, दैट वी कैन नॉट से कि हमें यही पाथ चूज करना पड़ेगा. गोल तक जाने के लिए हम अभी इसके पाथ को फाइंड आउट करेंगे तीनों वेज का, एंड देन वी विल कंसिडर व्हाट टू डू नेक्स्ट. तो अभी हमारे पास कितने रास्ते हैं, ए टू एफ टू सॉरी जी टू आई टू ई, ये एक रास्ता है, ए टू एफ टू जी टू आई टू जे, ये सेकेंड वे है, ए टू एफ टू जी टू आई टू एच, ये एक थर्ड वे है. ओके, तो तीनों के लिए हम लोग यहाँ पे वैल्यू फाइंड आउट करेंगे. अभी एफ ऑफ ई फाइंड आउट करेंगे, एफ ऑफ जे फाइंड आउट करेंगे और एफ ऑफ एच फाइंड आउट करेंगे. तीनों के लिए हमें जी ऑफ एन लेके ए टू एफ का जी ऑफ एन थ्री, जी एफ टू जी का वन प्लस थ्री प्लस फाइव प्लस ह्यूरिस्टिक वैल्यू ऑफ ई दैट इज अ थ्री. सिमिलरली यहाँ पे थ्री प्लस वन प्लस थ्री प्लस थ्री आई टू जे का जी ऑफ एन प्लस ह्यूरिस्टिक वैल्यू ऑफ द जे. जो हमारा गोल नोड है तो गोल नोड का कोई भी ह्यूरिस्टिक वैल्यू नहीं होता है, दैट्स व्हाई वी विल कंसीडर ये जीरो. थ्री प्लस वन प्लस ये थ्री प्लस आई टू एच का जी ऑफ एन टू, यहाँ पे आएगा टू प्लस ह्यूरिस्टिक वैल्यू ऑफ एच इज नथिंग बट द थ्री, यहाँ पे आएगा थ्री. ओके, what is the output here? See, we have to calculate this all the three values. 3 plus 1, 4. 4 plus 3, 7. 5, 12. Plus 3, 15. यहाँ पे आएगा 10. यहाँ पे आएगा 9, 10, 11, 12. इसमें से सबसे least value कौन सा है? That is a f of j. So we will choose the path f of j. And then we will check कि either it is a goal node और नॉट. सो यस, इट इज अ गोल नोड. ऐसे हर एक नोड पे जाने के लिए हम लोग ये टेस्ट करने ही वाले हैं कि हमें हर एक नोड की तरफ जब पहुंचेंगे तब हमें चेक करना है कि ये गोल नोड है या नहीं है. है तो हम लोग वहीं पे स्टॉप करेंगे, अगर नहीं है तो हमें आगे चले जाएंगे. तो अब यहाँ पे हमें हमारा गोल नोड मिल गया है. तो व्हाट इज अ पाथ हियर, यहाँ पे पाथ क्या है, ए टू एफ टू जी टू आई टू जे. ये पाथ हमें सबसे कम सॉल्यूशन मतलब 10 पाथ कॉस्ट पे हमें हमारे गोल तक पहुंचा रहा है. सो वी विल चूज दिस पर्टिकुलर पाथ. दिस इज हाउ योर ए स्टार एल्गोरिथम इज गोइंग टू वर्क. फाइन, सो आई होप यू अंडरस्टैंड दिस एल्गोरिथम. वी विल ऑल्सो कैलकुलेट द टाइम कॉम्प्लेक्सिटी एंड द स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी फॉर द सेम फॉर द ए स्टार एल्गोरिथम. टाइम कॉम्प्लेक्सिटी मतलब आपको गोल नोड तक पहुंचने के लिए कितना टाइम कॉम्प्लेक्सिटी लग रहा है, दैट इज कैलकुलेटेड इन द फॉर्म ऑफ ऑर्डर ऑफ बी टू पावर डी. बी इज नथिंग बट द ब्रांचिंग फैक्टर, डी इज नथिंग बट द डेप्थ. ब्रांचिंग फैक्टर किसके ऊपर डिपेंड होता है, हर एक नोड के कितने चाइल्ड है, कितने चाइल्ड को चाइल्ड जनरेट हो रहे. तो यहाँ पे इफ आई कैन सी हर एक नोड के मुझे दो चाइल्ड दिखाई दे रहे हैं. सो यहाँ पे लेट्स से ब्रांचिंग फैक्टर टू है, एंड डेप्थ कौन से डेप्थ पे हमें सॉल्यूशन मिला है, फॉर एग्जांपल वन टू थ्री एंड फोर. सो लेट्स से डेप्थ यहाँ पे चार है, तो यहाँ पे मुझे क्या सॉल्यूशन मिलेगा, टू इंटू टू फोर, फोर इंटू टू एट इंटू टू सिक्सटीन. So 16 will be the time complexity here. What about the space complexity? Space complexity मतलब क्या होता है? How much space required by the each and every node to reach up to the goal? So this is how we will calculate the space complexity. And इसको भी हम लोग लिखते हैं, that is order of b raised to d. तो यहाँ पे space complexity and time complexity will be the same. Fine guys. So I hope you understand the A-star algorithm, which is very easy. Okay, thank you for watching this.